नमस्कार दोस्तों, ये देखो नीम का पेड़ है और कितनी ज़्यादा मात्रा में निभोली लगी हुई है। नीम वैसे अपने आप में एक मेडिसिनल प्लांट है और इसके पत्तों का भी अपना बेनिफिट होता है और इसके फ्रूट का भी। ये निभोली इसका फ्रूट है। बारिश आते ही बारिश में ये निभोली मीठी हो जाती है। हम लोगों ने बचपन में बहुत खाई है। आजकल के बच्चे शायद उनको ये निभोली खाने को नहीं मिलती है। इन निभोली का भी बेनिफिट क्या होता है कि ये बहुत सारे हेल्थ बेनिफिट्स भी होते हैं। इसके साथ साथ इन निभोली की जो गुठली होती है उस गुठली को हमें पीस करके अपने पौधों में डाल देना चाहिए। निभोली को भी पीस करके सुखा करके अपने पौधों में डालना चाहिए। पत्तों को भी क्रश करके अपने पौधों में डालें तो पौधों को भी न्यूट्रिशन मिलता है इस नीम के पत्तों से भी और इसके फ्रूट से भी।